जी माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत प्रिंट में चौलस्तानी, बहुत खूबसूरत बछड़ा, ब्लैक एंड वाइट माशाल्लाह। अभी 2 दांत है, अभी हुआ है 2 दांत। कुर्बानी तक 2 दांत ही रहेगा। और लाइव वेट जो है इसका वो 500 kg है माशाल्लाह। बहुत ही खूबसूरत बछड़ा, डबल झालर, दांत चेक। अभी हुआ है जी 2 दांत। माशाल्लाह, सही भरा हुआ खूबसूरत बछड़ा है।